अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, आज ना हम आपको लेके जाने लगे हैं अपनी बजीज़ कॉलोनी में। बजीज़ कॉलोनी का आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये हमारे पेरेंट हैं बजीज़ कॉलोनी के। अंडे बच्चे दिए हुए हैं, सब अपने लगे हुए हैं। वो देखिए चौक करवा रहा है, फीड दे रहा है बच्चे को। वो बच्चे बाहर निकले हैं, फीड करवा रहे हैं वो अपनी। ये हमारे इधर और बच्चे निकले हुए हैं इनमें। ये ऊपर बैठे हैं। अच्छा, एक बच्चा हमारा नीचे गिर गया है, कॉलोनी में आ गया है नीचे गिर के। ये देखें गाइस, ये है वो पीला है, इस मटकी से निकला हुआ है। ये देखें, अभी इसका पेट खाली है, फीड नहीं हुई इसकी। अभी इसको अंदर रखने के लिए हमें खुद भी अंदर जाना पड़ेगा। मटकी के अंदर रखने के लिए कॉलोनी के अंदर जाना पड़ेगा इसको। ये देखें गाइस, हम आ गए हैं अंदर। इसको रखने के लिए हम अंदर पहुंच चुके हैं। और ये है बच्चा जो हम इधर उठाया है। ये बैठे हैं मेरे सारे पैरेट। ये देखें गाइस, ये बच्चा मेरे हाथ में है, अभी मैं रखने लगा हूँ इसको इसकी मटकी में। ये देखें, इसके साथ का और एक बैठा हुआ है। ये देखें, ये बच्चे निकले हुए हैं, मटकी के अंदर बैठे हुए हैं। 3 बच्चे हैं इसमें भी 2-3 बच्चे हैं इसमें। ये अभी खाली है, ये भी अभी खाली है, ये भी अभी खाली है। इस मटकी के अंदर 2 अंडे पड़े हुए हैं, अभी अंडे दे रही है मादी इसके अंदर भी अंडे पड़े हुए हैं। इसके अंदर अभी अंडे पे आया हुआ है जोड़ा। अंडे उतारेंगे अभी। ये मेरे पहला क्लच है कॉलोनी का। इसमें भी अभी ये अंडे दे रही है मादी। ये देखें, आपके सामने अंडे पड़े हुए हैं इसमें भी। इसमें ये देखें, बच्चे निकले हुए हैं इसमें, बच्चे निकाले हुए हैं उसने। इसमें भी बच्चे निकले हुए हैं। कितना खूबसूरत रंग है इन बच्चों का। ये देखें, इसमें भी अंडा है, इसमें भी ये देखें बच्चे पड़े हुए हैं। इसमें भी ये देखें बच्चे पड़े हुए हैं, इसमें भी बच्चे हैं। ये एक बच्चा निकला हुआ है, कितना खूबसूरत रंग है उसका, माशाअल्लाह कितना खूबसूरत रंग है। ये हमने आपको मटकी दिखा दी है इनकी। अंडे बच्चे हो रहे हैं इनके। ये इसके अंदर भी बच्चे पड़े हुए हैं। इसके अंदर ये अभी अंडे उतारने के लिए तैयार हो रही है। इसके अंदर भी ये देखें, ये बच्चा निकला पड़ा है और अंडे भी साथ पड़े हुए हैं। 5 से 6 अंडे हैं। ये देखें गाइस, इसके अंदर भी बच्चे पड़े हुए हैं, बच्चे हैं इसमें भी। इसके अंदर ये अभी खाली है। ये देखें, इसके अंदर भी अंडे पड़े हुए हैं। ये इसके अंदर भी बच्चे पड़े हुए हैं, बच्चे हैं इसके अंदर भी। ये देखें, इसके अंदर भी बच्चे हैं।
बच्चे निकले हुए हैं, कितने अच्छे निकले हुए हैं। ये देखें, इसके अंदर भी बच्चे निकले पड़े हैं, इसके अंदर अंडे पड़े हुए हैं। ये इसके अंदर भी बच्चे पड़े हुए हैं। कितना खूबसूरत रंग बनाएंगे। ये भी वाइट रेड आई मादी है। ये इसके अंदर भी अंडे पड़े हैं, इधर भी अंडे पड़े हुए हैं। तो ये देखें, मैंने एक मटकी से बच्चे निकाली हैं गाइस। ये अभी भागने की कोशिश कर रहे हैं, इसको रख देते हैं अंदर। ये देखें, दो हैं, कितने खूबसूरत हैं, खूबसूरत रंग है इनका। ये देखें, खूबसूरत रंग के हैं ये। ये देखें, ये 4 बच्चे हैं इसमें। इनमें ये एक रेड आई है, बाकी तीनों ब्लैक आई हैं। ये एक है येलो कलर में रेड आई है। गाइस, मैंने ये कॉलोनी साफ की है। ये देखें, सारा गंद निकाला है इसके अंदर से। ये कचरा इस कॉलोनी का ही है सारा, इस कॉलोनी के अंदर से निकला है। ये देखें, अब अंदर से देखें कितनी खूबसूरत लग रही है कॉलोनी। साफ और नीट है, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गई है अभी। नीट एंड क्लीन कॉलोनी है। ये देखें गाइस, कितनी खूबसूरत है, खूबसूरत है। ये देखें, अपनी अपनी मटकी में जा रहे हैं सारे। ये हमारे हफ्ते के बाद इनकी सफाई करते हैं, सफाई करते रहते हैं, इनकी सफाई कर रहे हैं। ये देखें गाइस, माशाल्लाह। अच्छा, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब किया करें, आपकी मेहरबानी होगी। जज़ाकल्लाह। और याद रखा करें मुझे अपनी दुआओं में। ठीक हो गया गाइस, चलो अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, चलो सही।